साइकिल है और इसमें देखिए साकर लगा हुआ है और ये मॉडल है ये भी हाई स्पीड वाली साइकिल है। 7 गियर की साइकिल है, ये भी है। आगे सिंगल गियर है, पीछे 7 गियर है। ये देख सकते हैं बहुत साइकिल आगे का ब्रेक मॉडल है, थोड़ा सा अलग है। मोटरसाइकिल की मॉडल बनाया और माशाल्लाह चलने में बहुत अच्छा है। एकदम मोटरसाइकिल की तरह है, ये चलने में एकदम पूरी चलता है। और इसमें भी जो लगा दिया है ये पीठ में दर्द नहीं करेगा, जंप करता है, गड्ढे निकले निकल जाएंगे पता नहीं चलेगा आपको। मतलब कंफर्टेबल है साइकिल, माशाल्लाह बहुत अच्छी साइकिल है।